When we were talking about, you know, about this marketing concept, under marketing concept, our main funda was to maximize the customer satisfaction. ठीक है, you have to increase your profit, no doubt, but you will not be cheating your customers. तो marketing concept यही कहता है कि आपने market में जिन customers के लिए सामान बनाना है, you have to make them happy. That customer should always feel good when they purchase their product, your product, right? So he is giving you few highlighting lines of this concept. कहता marketing concept में सबसे पहले identify the market or customers who are chosen as target of market effort. Means आपने किन के लिए सामान बनाना है. Firstly, you need to be sure about it. Means for whom you are going to manufacture the goods. That thing should be firstly clear in your mind. Do you want to manufacture the things for your for what should I say? For teenagers, for old aged person, for example, you are manufacturing a spectacles. So definitely, जिनकी vision weak है उसके लिए, और आमतौर पे हम लोग old aged person उसमें लेते हैं. You just have to clarify first of all कि आप कौन से group के लिए सामान बना रहे हैं. That you need to identify. That is the first step. Then, जिस particular group के लिए आप सामान बनाने के बारे में सोच रहे हैं, उनकी जरूरतें, उनकी needs और wants को identify करना है. वो क्या चाहते हैं? Like आज का जो old aged person है, वो चाहता है कि मेरी specs तो हो but light weight हो. मीन्स मेरे नोज के ऊपर और यहाँ पे मेरे फोरहेड के आसपास कोई भार या रैशेस ना मेरे को पड़े. सो यू हैव टू प्रिपेयर और यू हैव टू मैन्युफैक्चर द थिंग्स एज पर देयर डिमांड, एज पर देयर नीड्स. देन पहला उनकी नीड्स आइडेंटिफाई कर ली, फिर वो सामान बनाओ जो उनकी नीड्स को क्या करे, सेटिस्फाई करे. फिर आपने अपने टारगेट मार्केट की नीड को क्या करना है, इस हिसाब से सेटिस्फाई करना है कि योर कॉम्पिटिटर्स शुड बी लैग्ड बिहाइंड. आपने अपने कस्टमर्स को इस ढंग से सेटिस्फाई करना है कि वो कभी भी आपके कस्टमर्स कहां तक ना जाए, आपके कॉम्पिटिटर के पास शिफ्ट ना हो. सो दिस इज ही वांटेड टू टेल, डूइंग ऑल, यस, ये समाज सेवा नहीं करनी भाई. वी हैव टू डू ऑल दिस एट प्रॉफिट. आपने कस्टमर को सेटिस्फाई करना है, लेकिन ये सारा काम एट प्रॉफिट होना चाहिए. सो शुड द सेटिस्फेक्शन ऑफ द कस्टमर बी एट द कॉस्ट ऑफ प्रॉफिट? नो. ठीक है, दिस इज फॉल्स. This should all being done at the profit. Profit margin आपने अपना mind में रखना है. Profit के बिना आप कभी भी ये वाले सारे काम नहीं कर सकते हो. Customer को satisfy करना is another thing, लेकिन अपने profit को sacrifice करना is something else. क्योंकि जब तक profit नहीं होगा, how can you expect your long term existence in the market? So to be in the market for a very very long period, you need to do this all at profit. ठीक है, so this was your marketing concept. Now come to the next, societal. Societal mein kya hai? The marketing concept as described in the preceding section can't be considered as adequate. Kehta aaj ke zamane mein sirf ye keh dena ki customer ko satisfy karna hai, that is not enough. Jab tak aap society mein jo aapke liye challenges hain aur environment pollution mein agar aap contributory ban rahe hain, so your long term existence can be hampered. Log aapke against protest karenge, even government hi aapko kya kar degi, ban kar degi aapke business house ko. So that's why you need to be very much sure. You need solve the social problems like environment pollution को दूर करना है, कैसे करना है, deforestation को रोकना है, shortage of resources है मेरी economy में, उनके लिए आपने government की कैसे help करनी है, etc. It means कि you need to be socially ethical, you need to be socially responsible, you need to fulfill your social obligations, you need to fulfill your social responsibility. आपको government के हर rules और regulation को, जब मैं social responsibility की बात करती हूँ students, तो I am also concerned with the legal responsibility. So जो भी हमारे देश के कानून हैं, वो भी आपने follow करने हैं. Government को time के ऊपर आपने tax pay करना है, customers को कभी cheat नहीं करना, etc. So this all was included under societal marketing concept. I hope it is clear to everyone. So now we are proceeding to the very important topic of this chapter. कभी भी direct question नहीं आता भाई, right? So I am proceeding towards this functions of marketing. He will be giving you a case study and accordingly he will be asking you to identify the functions of management, right?
functions of marketing management आ जाए तो भी same लिखना है, functions of marketing आ जाए तो भी same लिखना है. So it always gets started with gathering and analyzing market information. पहला function हमारे marketing में क्या है, पहले आप market research करो. Basically I call this first function as what, market research. So let me write its name, gathering and analyzing the market information means technically ise hum kya kehte hain, first step he is saying gathering and analyzing market info. Info means information. So technically we will be calling it, this is market research. पहले market research करो, छानबीन करो, वहां पे देखो लोगों को चाहिए क्या, then you start manufacturing your product. तो जब तक आप ये नहीं देखोगे कि market में लोगों को चाहिए क्या और blindly you start your production, तो it is not sure कि जितना आप बना रहे हो वो market में बिक जाएगा या लोग उस चीज को पसंद करेंगे कि नहीं. सो फर्स्टली यू हैव टू सी कि लोगों को चाहिए क्या, लोगों की पसंद क्या है, लोगों की प्रेफरेंस क्या है. सो दिस ऑल यू हैव टू फर्स्टली सी, देन ओनली यू विल बी प्रोसीडिंग टू मैन्युफैक्चर द थिंग्स इन द मार्केट, राइट. सो दिस थिंग यू हैव टू कीप इन योर माइंड, गैदरिंग एंड एनालाइजिंग द मार्केट इन्फॉर्मेशन. One of the important function of marketer. Who is a marketer, students? Marketer is basically the seller to gather and analyze the market information. This is necessary to identify the needs of the customer. लोगों को क्या चाहिए और फिर आपने एक wise decision लेना है, successful decision लेना है उस सामान को बनाने के बारे में. So this was your gathering and analyzing market information, right? He is relating it with your business environment. You just have to search in the market and you have to find the opportunities for you. आपने market में अपने लिए opportunities. Opportunities can best be pursued by it. For example, rapid growth is predicted in the several areas in the Indian economy. Say, in the use of internet, market for cell phones and several other areas. ये लगातार हमारे इंडिया में भी और पूरी world economy में भी cell phones की demand और cell phone की sale और purchase बहुत ज्यादा बढ़ रही है. Which of these areas a particular organization should enter? Internet की कोई dish TV का आपने business start करना है या फिर आपने किसका cell phone बनाने का और बेचने का business start करना है? Because इन चीजों की day by day market में demand क्या हो रही है, बढ़ रही है. So this you have to decide, right? For which you will be going to manufacture the things. जब तक आपके mind में पूरी तरह से surety और पक्का नहीं हो जाता कि आप क्या बनाना चाहते हैं, then you will not be in a position to succeed for a long period in the market, in the society. Then second we have market planning. Otherwise तो पहला planning function होता है marketing management का, planning. जैसे हम लोगों ने अपनी first book में भी किया है that it is a process of planning, organizing and so on. तो planning का मतलब क्या होता है, deciding in advance. पहले आपने information gather कर ली, अब आपने planning करनी है उस सामान को बनाने. So what is the meaning of market planning here? Another, you know, these functions will run in a chain. You can't break the chain. Agar first function usne gathering and analyzing the market information likha hai, then you have to write the first step as gathering and analyzing. Second, agar usne market planning likha hai, you can't break the chain in between, right? Another important activity or area of work of a marketer is to develop appropriate marketing plans. Planning ka matlab hai different market plans banao. जैसे आपने सोचा कि मैंने टीवी बनाना है, मैं एग्जांपल लूंगी नहीं, आप सोचोगे आपने स्मार्ट टीवी बनाया, ठीक है, क्योंकि बुक 10 15 20 साल पुरानी है, तब टीवीज का जमाना था, ठीक. अब हमारा क्या है, आप यहाँ पे लिखोगे स्मार्ट टीवी बनाना है. हैविंग 10% ऑफ द करंट शेयर इन द कंट्री एम्स एट एनहांसिंग द मार्केट शेयर टू 20%. एट प्रेजेंट भी आप स्मार्ट टीवी ही बना रहे हैं, लेकिन आप मार्केट में अपना शेयर बढ़ाना चाहते हैं, 10% से सीधा डबल करना चाहते हैं. तो व्हाट न्यू फीचर्स यू विल बी इंट्रोड्यूसिंग, आपका मार्केट शेयर कैसे बढ़ेगा, या तो आप सामान अपने कॉम्पिटिटर से बढ़िया बेचो तो बिकेगा, या आप कम रेट पे बेचो और अच्छी क्वालिटी का बेचो तो भी बिकेगा, ठीक है. सो फॉर दैट यू नीड टू प्लान 20% आपने 10% से शेयर 20% आने वाले 3 सालों में करना है. फॉर दैट यू हैव टू यूज योर रिसोर्सेज, यू हैव टू
plan accordingly, and this all is being done under what? Marketing planning. अब सोच लिया मैंने क्या बनाना है, कितना बनाना है, अब सामान को बनाने के बारे में सोचो और सामान बनाना शुरू करो रात, which he calls product designing and development. It is not an easy job भाई. अगर आपने पहली बार वो सामान बनाना है, it is an engineering task, you know. Engineering task means you will be sitting with your engineers team and then you will be deciding, ये मेरे को मॉड्यूल चाहिए, पहले मेरे को नैनो साइज का मॉडल बना के बताओ. Then we will be watching it, और अगर कोई changes required होंगे तो हम उसमें changes लेके आएंगे, and then we will be preparing the full fresh model of that market before launching it. We will be checking it, हम इसकी quality check करेंगे और फिर market में बेचने के लिए customers तक भेजेंगे. So product designing and development basically is not an easy job, it is an engineering task, क्योंकि यहाँ पे आपने अपने business के product का साइज डिसाइड करना होता है, वेट डिसाइड करना होता है, कलर डिसाइड करना होता है और उसकी क्वालिटी भी डिसाइड करनी होती है. सो दिस ऑल इज डन हियर. अ गुड डिजाइन ही सेज कैन इम्प्रूव द परफॉर्मेंस ऑफ द प्रोडक्ट. लाइक अगर आप कोई इलेक्ट्रॉनिक गैजेट बना रहे हैं जो हाउस वाइफ ने किचन में यूज करना है, तो इट शुड बी हैंडी, इट शुड बी वेरी इजी टू यूज. सिर्फ बुकलेट पे लिखी इंस्ट्रक्शंस पढ़े और वो यूज करना शुरू कर दे, कोई डेमो वगैरह उसके लिए रिक्वायर्ड ना हो. तो सच टाइप ऑफ प्रोडक्ट शुड ऑलवेज गो टू मैन्युफैक्चर. For example, when we plan to buy any product, say a motorbike, we not only see its feature like cost or mileage, but we also prefer कि इसका sitting capacity कैसा होगा, इसका model कैसा है, इसकी brakes और handles कैसे हैं, हम design भी तो देखते हैं. So look wise भी सामान बढ़िया लगना चाहिए ना, ऐसे भारी भरकम auto की तरह shape होगी तो nobody will buy that bike ना. Bike मतलब bike पे बैठ के we should feel proud, yes we paid for something like a good gadget and good comfort I bought. So such type of feeling should always prevail when any customer pay for it. So such type of things you have to keep in your mind while designing your product. मतलब उसकी look बहुत अच्छी होनी चाहिए और attractive भी होनी चाहिए, right? क्यों लोग अभी भी bullet खरीदते हैं? Because that gives them a feeling of pride. ठीक है, एक लुक बहुत अच्छी है और बैठा हो बंदा उसके ऊपर शहनशाह की तरह लगता है. द पर्सन हु इज ड्राइविंग दैट बाइक, और ऐसी रेसिंग बाइक्स आती है तो उसकी लुक उनकी बहुत अच्छी होती है. सेकेंडली माइलेज बहुत अच्छा रहता है. सो दैट्स व्हाई द पीपल गो एंड दे आर क्रेजी फॉर इट. ठीक है, सो डिजाइनिंग मैटर्स अलॉट. देन अ वेरी गुड पॉइंट नेक्स्ट, फोर्थ, स्टैंडर्डाइजेशन एंड ग्रेडिंग. स्टैंडर्डाइजेशन बेटे आपको करवाया हुआ है, टेलर की टेक्निक थी सिंप्लीफिकेशन एंड स्टैंडर्डाइजेशन. स्टैंडर्डाइजेशन मीन्स टू ब्रिंग द यूनिफॉर्मिटी इन योर प्रोडक्ट. आप लक्स का सोप लुधियाना से खरीदो, नोएडा से खरीदो, तमिलनाडु से खरीदो, दैट विल बी इन द सेम पैकिंग. दैट इज व्हाट वी कॉल स्टैंडर्डाइजेशन. देयर विल बी नो वेरी डिस्टिंक्शन. लाइक यू आर बाइंग इट फ्रॉम पंजाब एंड यू आर बाइंग फ्रॉम यूपी, तो इट डिजाइन विल वेरी. नो, थ्रू आउट इंडिया फ्रॉम वेयर एवर यू वॉन्ट टू बाय दैट पर्टिकुलर लक्स सोप, यू विल बी फाइंडिंग इट सेम एवरीवेयर. सिमिलरली विद कोल्ड क्रीम्स एटसेट्रा, ब्यूटी प्रोडक्ट्स एटसेट्रा, आप कहीं से भी खरीद लो, एक तो प्राइस भी सेम रहता है मोर और लेस. कई स्टेट्स में होता है टैक्स वगैरह थोड़ा ज्यादा हो तो रेट बढ़ या कम हो जाता है, अदरवाइज प्रोडक्ट की कॉस्ट भी सेम रहती है. तो सच टाइप ऑफ यूनिफॉर्मिटी यू नीड टू ब्रिंग in your product, and that is your fourth step. Iske saath ek aur word hai, grading. Grading is to classify the things as per the quality. Like bahut hi achhi kisam ke apple hai to use net ki packing mein rakha hai, fir thode se kam wale hai to wooden crates mein rakhe hai, aur thode se kam quality wise hai to aap use plastic crate mein rakhte ho aur open rakhte ho, aur definitely in teenon ka rate bhi aapas mein kya karega, vary karega. And same grading we can do in our dry fruits etc. इन राइस, फुल पीस राइस का है तो जैसे बोलते हैं प्योर बासमती, फिर सेकंड क्वालिटी, फिर थर्ड क्वालिटी. जब क्वालिटी वाइज आप किसी प्रोडक्ट को क्लासिफाई करते हो तो उसे हम क्या कहते हैं, ग्रेडिंग कहते हैं. तो यू कैन आल्सो गो विद द ग्रेडिंग ऑफ योर प्रोडक्ट. उसके बाद बेटे अगला टॉपिक ना मैं अलग से करवाया करती हूँ. पैकेजिंग इज माई फिफ्थ स्टेप, लेकिन मैंने सीधा पैकेजिंग पे आना है. पैकेजिंग का मतलब क्या, पैकेजिंग को अंडरस्टैंड करने के लिए मेरे को पहले पता होना चाहिए व्हाट डू यू मीन बाय पैकेज. ये सारे पेजेस अभी मैं छोड़ रही हूँ, आई विल डायरेक्टली कम टू, क्योंकि दिस इज अ सेपरेट टॉपिक इन आवर सिलेबस, पैकेजिंग. और पैकेजिंग के बारे में आपका अच्छा खासा प्रोजेक्ट भी बनता है. ठीक है, प्रोडक्ट के बाद होगा पैकेजिंग. एक वर्ड है पैकेज, दूसरा वर्ड है पैकेजिंग. So many pages in between we are leaving. Types of products is not a part of our syllabus, that has been deleted 2 years back. ये pages हमारे syllabus में भी नहीं है.
सो लेट्स कम टू ब्रांडिंग. चलो पहले ब्रांडिंग ही करते हैं, ये दोनों टॉपिक मैं अलग अलग करवाती हूँ हमेशा. ब्रांड मेरा और आपका नाम है, मेरी और आपकी मेरे नाम से ही पहचान है, आपकी भी अपने नाम से पहचान है, राइट. सिमिलरली प्रोडक्ट को भी कोई नाम देना. सो द होल प्रोसेस टू असाइन द नेम टू अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट, अ पर्टिकुलर नेम टू अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट, इस पूरे प्रोसेस को हम ब्रांडिंग कहते हैं, ठीक है. सो कहता है इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. कभी भी किसी दूसरे सेलर को ये ना लगे कि हमने उसका नाम कॉपी किया है, और वैसे भी अगर आप किसी का नाम कॉपी करते हो और उसका कॉपीराइट और पेटेंट राइट है उस पे, तो ही कैन स्यू यू, वो आपके अगेंस्ट केस भी कर सकता है. सो इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट हाउ द नेम ऑफ द प्रोडक्ट इज टू बी डिसाइडेड. मैं पेन बना रही हूँ, अगर मैं ये कहती हूँ कि पेन मैं बना रही हूँ और मेरे प्रोडक्ट का नाम पेन है, इट इज नॉट द नेम, इट इज अ जेनेरिक नेम. आपने अपने प्रोडक्ट को एक अलग से नाम देना. आई एम मैन्युफैक्चरिंग रिस्ट वॉचेस, आई एम मैन्युफैक्चरिंग सॉप्स, दीज आर ऑल द जेनेरिक नेम. बट वंस आई से कि इट इज पेयर सोप, ठीक है, इट इज लक्स सोप, इट इज लिटिल सोप, इट मीन्स कि इट इज व्हाट देयर नेम. सो व्हेन अ पर्टिकुलर नेम इज बीइंग असाइन टू अदर प्रोडक्ट, और उस सारे प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, ब्रांडिंग. दैट डे ऑल्सो आई टोल्ड यू व्हेनेवर आईएनजी इज बीइंग यूज्ड विद अ पर्टिकुलर वर्ड दैट थिंग बिकम a process. So, so process of assigning a name to the product is named as branding, right? So, जब मैं branding की बात करती हूँ तो मेरे पास कितनी सारी terms हैं. पहले तो branding का box में meaning देखिए. Branding is creating a corporate brand identity. आपने अपनी एक पहचान बनानी है customers के पास, राइट. उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, ब्रांडिंग. और लोग आपको कैसे जानेंगे, लेस का पैकेट में ढेरों में से पहचान लेती हूँ, ग्रीन लेस, ब्लू लेस, येलो लेस, वी कैन इजीली आइडेंटिफाई बिकॉज वी आर फेमिलियर विद इट्स पैकिंग, वी आर फेमिलियर विद इट्स नेम, वी नो हाउ द फॉन्ट इज बीइंग यूज्ड बाय द मैन्युफैक्चरर. हम ढेरों पड़े पैकेट्स में कुरकुरे का पैकेट बहुत आसानी से ढूंढ लेते हैं बिकॉज वी आर हैबिचुअल ऑफ यूजिंग और ईटिंग दैट स्नैक्स. दिस इज व्हाट वी कॉल नेम हेल्प्स अ लॉट, ठीक है. नेम आपके आइडेंटिफिकेशन में हेल्प करता है. एंड गेटिंग दैट ब्रांड आइडेंटिटी इम्प्रिंटेड, जो नाम आप डिसाइड करते हो उसे आप अपने पैकेट के ऊपर प्रिंट भी करते हो ताकि लोग आपको आपके नाम से, आपके प्रोडक्ट को उस प्रोडक्ट के नाम से जाने. आईफोन आसानी से पहचाना जाता है, सैमसंग के फोन आसानी से पहचाने जाते हैं बिकॉज दे हैव द नेम, ठीक है. उसके बैक साइड पे नेम है या लोगो है उस प्रोडक्ट का, उस फोन का, सो वी कैन इजीली आइडेंटिफाई. यू जस्ट इमेजिन अगर इनके अलग से नाम ना होते तो सारे फोन एक जैसे होते ना, ठीक है. इट इज ओनली थ्रू देयर नेम्स वी कैन आइडेंटिफाई अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट. सो विद रेफरेंस टू दैट वी हैव अ टर्म ब्रांड. अकेला ब्रांड का मतलब है नेम और अ टर्म और अ साइन. टाटा का टी लिखना, ठीक है, हुंडई का एच लिखना ओवल में, मारुति सुजुकी का एस लिखना एक डिफरेंट स्टाइल में, this all is what name, चाहे वो logo हो, चाहे वो term हो, चाहे वो नाम हो, उसे हम क्या कहते हैं, brand कहते हैं, which helps to identify the product or goods or services of one seller from other sellers, जिससे आपकी एक पहचान बनती है. आपका सामान दूसरे सेलर के सामान से अलग लगता है, आपका सामान लोग आसानी से पहचान लेते हैं. फॉर एग्जाम्पल वी हैव सो मेनी कॉमन नेम्स, आप अपने आसपास कोई भी नाम देख लीजिए. डेटोल का प्रोडक्ट इजिली आई कैन आइडेंटिफाई, डाबर का प्रोडक्ट विद ट्री, ठीक है, एक बड़ा बरगद का ट्री और बीच में डाबर लिखना और सिंस 1935 लिखना, कितने साल हो गए हमें बिजनेस में आए हुए, मेरे को लगता है 1910 है शायद, ठीक है, 10 15 20 50 साल हो गए हमें बिजनेस चलाते हुए. सो वी कैन इज रूफ अजा की बॉटल बहुत आसानी से मैं पहचान लेती हूँ, नोबडी कैन सेल मी द डुप्लीकेट प्रोडक्ट. इसी तरह से हितकारी के स्क्वैश और शरबत आते हैं मार्केट में, उसकी बॉटल की शेप ही बिल्कुल अलग से है. सो दैट नेम हेल्प्स अस, ठीक है, टू आइडेंटिफाई द प्रोडक्ट फ्रॉम द बंडल ऑफ प्रोडक्ट्स लाइंग विद द सेलर. उसके बाद है नेम. ब्रांड का वो पार्ट जो आप प्रनाउंस कर सकते हो, विच इज अटरेबल, जो आप बोल सकते हो, मैगी आई कैन इजिली प्रनाउंस, ठीक है, वीआईपी के बैग्स और लगेज आई कैन इजिली प्रनाउंस. तो आपके ब्रांड का वो पार्ट जो बोला जा सकता है, एक तो लोगो हो गया, एक वो पार्ट हो गया, लाइक यू नो LIC का ऐसे फोल्डेड हैंड्स, ठीक, दैट इज द लोगो. लेकिन अगर नीचे लिखा है लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, दैट इज एन अटरेबल पार्ट. तो जो अटरेबल पार्ट है उसे हम ब्रांड नेम कहते हैं. अकेला ब्रांड इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ नेम, लोगो, एटसेट्रा एटसेट्रा, जो भी आपका आइडेंटिफिकेशन का मार्क है, जो भी आपकी आइडेंटिफिकेशन की टर्म है, दैट ऑल इज नेम्ड एज ब्रांड. इट मींस कि ब्रांड इज अ वाइडर टर्म एंड नेम इज अ पार्ट ऑफ इट. देन मार्क,
which is not utterable, which is only help us to identify the product. So that part of the brand which can be recognized but which is not utterable, hum use bol nahi sakte, hum sirf use pehchan sakte. Onida ke TVs kabhi aapne dekhe ho ya LEDs dekhi ho, to that a devil with the horns, so that is an identification mark. Theek hai, isi tarah se Asian ka paint aur aadha khula dibba paint ka pada hua hai, saath mein ek bachcha bithaya hua hai, and paint in his brush, brush in his hand, right? So that is an identification mark. To kai cheeze hamari help karti hain. Philips का अलग से एक साइन सा बनाना, लाइक देन फर्स्टली टू स्टैंडिंग लाइंस और उसके ऊपर ऐसे सिलेंड्रिकल शेप बनाना, दैट हेल्प्स अस, दैट मार्क हेल्प्स अस कि दीज आर द प्रोडक्ट्स ऑफ फिलिप्स. सोनी अलग से एक वे में लिखना, एलजी लाइफ्स गुड, उसके प्रोडक्ट भी आसानी से पहचाने जाते हैं. सो दीज आर द मार्क्स, दीज आर द सिंबल्स विच हेल्प अस टू आइडेंटिफाई द प्रोडक्ट, राइट? सो दैट पार्ट ऑफ ब्रांड विच इज नॉट अटरेबल, जो बोला नहीं जा सकता, ठीक है, लेकिन फिर भी वो मार्क, वो आइडेंटिफिकेशन मार्क, वो साइन, वो सिंबल हमारी हेल्प करता है सामान को पहचानने में. ट्रेडमार्क, ये वो ब्रांड है जिसको आपने अपने नाम पे लीगली रजिस्टर्ड करवा लिया. द ब्रांड और द पार्ट ऑफ द ब्रांड विच इज गिवन द लीगल प्रोटेक्शन, जिसे हम लोगों ने लीगल प्रोटेक्शन दे रखी है, राइट, ताकि कोई और उस ब्रांड को यूज ना करे, दैट इज वॉट वी कॉल ट्रेडमार्क. Thus, the firm which got its brand registered gets the exclusive rights for its use. जब आप अपने ब्रांड को अपने नाम पे रजिस्टर करवा लेते हो तो आपके अलावा उस नाम को कोई और यूज नहीं कर सकता. LG नाम को यूज कर सकता है, सोनी कोई अपने प्रोडक्ट का नाम रख सकता है, नो, सैमसंग कोई अपने प्रोडक्ट का नाम रख सकता है, नो, बिकॉज इट इज ऑलरेडी बींग रजिस्टर्ड बाई दीज लार्ज बिजनेस टाइकून्स. सो दिस इज वॉट वी कॉल ट्रेडमार्क. आई थिंक दैट इज अनफ फॉर टूडे, बाकी वेकेशन के बाद कंटिन्यू करेंगे. प्रोजेक्ट के बारे में कोई डाउट है, यू मे आस्क एनी डाउट टू एनीवन, यू मे आस्क, और ड्यूरिंग वेकेशन व्हेन यू स्टार्ट प्रिपेयरिंग योर प्रोजेक्ट, कोई डाउट होगा यू कैन कॉल मी फॉर योर क्वेरीज, राइट? और कुछ पूछना है, कोई आपको डाउट हो तो यू आर फ्री टू आस्क.